कौन से मिल कहीं से कौन करूँ जाऊन कौन जॉब कर About 65% of the youth in India are jobless. मोर फेलियर्स गोटा खाली मोर गाइडेंस पिछु हालो कहला बेलू साड़ी गोटे स्लैंग डीबी नेक्स्ट कहीं ना देले डीबी नेक्स्ट फुल फॉर्म कौन किसी आपनकर मेमोरेबल प्रोजेक्ट कोटा आउ 2 वर्ष 3 वर्ष पर लोक घर कला प्लान करेंगे गोटे रूम आम कर जोटा कि थिएटर करवा इज इट पॉसिबल सेम डे सेम सिनेमा जो रिलीज होची हमें घरे बसी Yes. से देखि परिबा की we have a offer always 2.5 lakhs रे 75 inches रा टीवी संगे साउंड बार माने he was ready to spend 35 to 40 lakhs मु तांको बजेट 19 लाख रखिली नमस्कार जय जगन्नाथ ग्रीन चिलीज प्रेजेंट्स द बिजनेस मसाला रो आउ एक नुआ अध्याय को आपण स्वागत आउ आज यही एपिसोड टी खूब स्पेशल कारण आज आम सहित अच्छा जड़े एमती गेस्ट जहाँ को जर्नीटा खूब रियल इंस्पायरिंग और रिलेटेबल आज आम सहित अच्छा मिस्टर संग्राम केसरी राउतराय फाउंडर ऑफ डीबी नेक्स्ट कौन भावुं तो सहीटा आम आगू बुझा जी कि सिनेमा हॉल बन दिखती घरे घरे संग्राम को स्टोरीटा स्मूथ हाईवे भली नुहे एटा गोटे प्रॉपर रोलर कोस्टर भली लोअर मिडिल क्लास इंडियन फैमिली रु आसी फर्स्ट जनरेशन एंटरप्रेन्योर हेबा एते इजी नुहे आज एपिसोड रे हमें केवल सक्सेस स्टोरी नुहे फेल्योर्स डाउट फियर लर्निंग माइंडसेट सब कथा कथा हेबा चलंतु हमें स्वागत जणाइबा संग्राम सर को सर नमस्कार जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ हम द बिजनेस मसाला स्टूडियो को आपको स्वागत धन्यवाद भाई आपण को तो माने मु देखी आपणकर ऑफिस बुली जो करछि सिनेमा हॉल बनी ये बिजनेस रो प्रेरणा कोठी पाइले और केमती ये बिजनेस स्टार्ट कले बिजनेस कहले तो नेम कले तो बहुत हबो तो मु तो क्वेश्चन आंसर देबी जोटा कि डीबी नेक्स्ट जोटा एबे करिछि तार प्रेरणा बहुत सिंपल थिला मोर तो लाइफ रे जर्नी सब चेंज हुए गोटे गोटे स्टेप हुए सब तक डिफरेंट एंगल रे अलग अलग सेगमेंट को जाए मुझे इंडियन डिफेन्स रो वेंडर अच्छी काम करुँगी से मो पार्ट ऑफ जॉब अलग थिला आउ किछि करूथली मुझे देखिली some vendors from Bombay, from Calcutta, they are not using the proper cables for audio. Just more part नथिला मुझे जस्ट गोटे क्वेश्चन करथिली मु कहली एटा तो ए जिंस नुहे ना ना आज्ञा एटा ही ठीक हम आपण ये फिल्ड कि मुझे ना से फिल्ड नुहे लेट इवनिंग थिला तापरे मु आई स्टार्टेड डूइंग सम रिसर्च इन गूगल प्लस सांग मैंने किसी थिले मु देखिली मु कहली कौन गोटे जिनस से पचारा आपण कौन ये फिल्ड कि मोर बेसिक बैकग्राउंड होची इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सॉफ्टवेयर थी काफ़ी दिन काम कर रिसर्च कला देखिली मु ओडिसा रे कि प्लेयर अच्छा स्पीकर बिका लोक ओडिसा रे बहुत अच्छा प्रोजेक्टर बिकुले बट कंबाइंड मत किए जड़े मिले नहीं जी सबकि आपको सजेस्ट करेंगे आप यहाँ करा दरकार तापर गोटे छोट पोक थाए ना मुंड को कामुड़ा स्टार्टेड 13-14 डेज भाविली आई स्टार्टेड entering this field in something around 2017-18 day I went to Bangalore to my parental company जोटा I had a training on audio visual तापर मु जानियो पहले कौन कौन जिनस अच्छी तापर अगेन मु सर्च कली कौन अच्छा ओडिशा कौन वेस्ट बेंगल भी एत बड़ कहीं नथिले तापर ड्रीम आसला छोट जिनस करने भाविली बट जो करिया को स्टार्ट कली छोट करू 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 बहुत बड़ हो गला मु भाबुची नाउ यार आपण मन भली किसी लोक आमको कहते वी आर ईस्टर्न इंडिया इज लार्जेस्ट वैली सबकि आप गोटे जगह पाइप अच्छा लोअर मिडिल क्लास रु आसिकी एंटरप्रेन्योर जर्नी पाई आपन को केमती कोन माने जर्नीटा थिला गोटे डीप ब्रेथ नेली मु ए प्रश्नटा नहीं कारण आपन को घरे आपन कहउतले जेमती कि आपन घरे के माने एंटरप्रेन्योर नांती नहीं बहुत माने ए प्रश्नर उत्तर माने घरे घर थिबो किंतु समस्त एंगल अलग थी लोअर मिडिल क्लास तो बिल्कुल आम लोअर मिडिल क्लास को बिलोंग
କରିବା କଥା ବି ଯେଉଁ ସେଗମେଣ୍ଟରୁ ମୁଁ ଆସିଛି ମାଇ ଫାଦର ଇଜ୍ ଏଜୁକେଟେଡ୍ ପର୍ସନ୍ ବଟ୍ ହି ରିଟାୟାର୍ଡ ଇକ୍ୱିଭାଲେଣ୍ଟ ଟୁ ପୁରୀ ସବ୍ କଲେକ୍ଟର ରିଟାୟାର୍ଡ କଲେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଜେନେରେସନ୍ ବିଜନେସମ୍ୟାନ୍ ଥିଲି ସେତେବେଳେ ଆମ ଜେନେରେସନ୍ରେ ଆଇ ଏମ୍ ଅଲମୋଷ୍ଟ 50 ଆମ ଜେନେରେସନ୍ ଥିଲା ପୁଅ କ'ଣ କରୁଛି ନା ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଚାକିରି କରୁଛି ସେତେବେଳେ ଡ୍ରିମ୍ ଥିଲା ଇଭେନ୍ ୟୁ ହାଭ୍ ମଷ୍ଟ ବଟ୍ ଯଦି ଘରେ କିଏ ଜଣେ ବିଜନେସ୍ ଥାନ୍ତି ସିଏ ଟିକେ ସପୋର୍ଟ କରେ ମୋର ମନେ ଅଛି ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ବାପାଙ୍କୁ 9 ଜଣକି ବିଜନେସ୍ ଆରମ୍ଭ କଲି ତାପରେ ବିଜନେସ୍ ଯେତେବେଳେ କଲି ଦିନେ ଏମିତି ଅଚାନକ ବାବା ଆସିଥିଲେ ବାହାର ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ରୁହନ୍ତି ଟେବୁଲରେ ବସିଥିଲେ ଖାଇବା ପାଇଁ ଭିଜିଟିଂ କାର୍ଡ଼ଟା ଦେଖିଦେଲେ ସେଥିରେ ଲେଖା ଥିଲା ଡାଇରେକ୍ଟର କହିଲୁ ବୋପା ଡାଇରେକ୍ଟର କେଉଁ ଡାଇରେକ୍ଟର ତ ସେଠି ମୁଁ ଆଉ କିଛି କହିନଥିଲି ସେତେବେଳେ ସିଏ ତଥାପି ମୋତେ ଚେସ୍ କରିଥିଲେ କିଛି ଦିନ କି ତୁ ଜଏନ୍ କରିଯା କେଉଁଠି ତ ବହୁତ କଷ୍ଟ ପ୍ରଥମ କହିବି ଫିନାନ୍ସିଆଲର ଏଫ୍ ଲେଟର୍ ପାଇବେନି କାହିଁକିନା ସମସ୍ତେ ଜବ୍ରେ ବାପା ଦାଦା ସମସ୍ତେ ଜବ୍ରେ ଥିଲେ ଆଇଦର ଆମ ଟାଇମ୍ରେ ଜବ୍ରେ ଥାନ୍ତି ନହେଲେ ଏଗ୍ରିକଲଚରରେ ଥାନ୍ତି ତାପରେ ସେକେଣ୍ଡ ଆସିଲା ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ତଜୁର୍ବା ଓଡ଼ିଆ ତ ଆପଣ ଜାଣିଥିବେ ଗୋଡ଼ରେ ଆଣିବା ଆଗ କ'ଣ ସେଥିରେ ମିଳିବ କାହିଁ ସେଥିରେ କ'ଣ କରୁଛୁ ଯାଉନୁ କେଉଁଠୁ ଜବ୍ କରିଛୁ ଏଇଟା ଘର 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 କି ତ କାହାଣୀ ଇଟ୍ ୱାଜ୍ ଭେରି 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 ଟଫ୍ ଆଉ ମୁଁ ଯାହା ଦେଖିଛି ଆମ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି କହୁଛି ଆମ ଏରିଆରେ ସପୋଜ୍ ମୁଁ ଗୋଟେ ଦୋକାନ କଲି ଗୋଟେ ବିଜନେସ୍ ଅଫିସ୍ କଲି 2 ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କା ଇନଭେଷ୍ଟମେଣ୍ଟ ମୁଁ 2 ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କା ଧରି ବାହାରିଯିବି ନେକ୍ସଟ ମନ୍ଥରୁ ମୋ ପାଖରେ ଷ୍ଟାଫ୍ ଦରମା ନଥିବ ସେ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସଟା କେଉଁଠୁ ମିଳନ୍ତା ଯଦି ଜବ୍ରେ କିଏ ଥାନ୍ତେ ବିଜନେସ୍ରେ କିଏ ଥାନ୍ତେ କେହି ମିଳିନଥିଲେ ପଇସା ପତ୍ରରେ ନା ସପୋର୍ଟ ମିଳିଥିଲା ନା ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ସପୋର୍ଟ ମିଳିଥିଲା ଯେତେ ଥର ପଡ଼ିଛୁ ଯେତେ ଖଣ୍ଡିଆ ହେଇଛି ସେ ଖଣ୍ଡିଆ ହିଲ୍ କରିକିରି ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ କିଛି ମିଳିବନି ହଁ କିଛି ଲୋକ ଥାଆନ୍ତି କୁହନ୍ତି ହଁ ବିଜନେସ୍ କର ବଟ୍ ନଥିଲା ମୋର ସେଇ ସପୋର୍ଟ ଜିରୋ ଥିଲା ଯେମିତିକି ମୋ ନାଁ ୟୁ ଆର୍ ଭେରି କ୍ଲୋଜ୍ ଟୁ ମି ମୋ ନାଁଟା ହିଁ ମୋର ଡିଫାଇନେସନ୍ ସଂଗ୍ରାମ ସେଇଟା ପୁଣି ଜାତକରେ ବାହାରିଥିଲା ସଂଗ୍ରାମ ମୁଁ କହିଲି ଗୋଟେ ଜାତକରେ ଖାଲି ଷ୍ଟ୍ରଗଲ୍ କରିବା ଛଡ଼ା ଆଉ କିଛି ନାହିଁ ଲିଟରାଲି ବହୁତ କଷ୍ଟ ଷ୍ଟ୍ରଗଲ୍ ମାନେ ସଂଗ୍ରାମ ତ ଷ୍ଟ୍ରଗଲ୍ ମାନେ ସଂଗ୍ରାମ ଏବେ ଅପରଚ୍ୟୁନିଟି ଆସିଗଲାଣି ପ୍ଲାଟଫର୍ମ ଆସିଗଲାଣି ଇନଭେଷ୍ଟର୍ସ ଆସିଗଲେଣି କିଛି ଗୋଟେ ଆଇଡ଼ିଆ ଅଛି ତୁମର ୱି ୱିଲ୍ ଗାଇଡ୍ ୟୁ ସେତେବେଳେ ନିଜର ମୋ ପାଇଁ ଯଦି ପଚାରିବେ ମୋର ସବୁଠୁ ମୋର ଗାଇଡେନ୍ସ କେତେବେଳେ ମୋର ଫେଲିୟର୍ସ ଗୁଡ଼ା ଖାଲି ମୋର ଗାଇଡେନ୍ସ ଆଉ କିଛି ନୁହଁ ମୁଁ ଯାହା ଶିଖିଛି ମୋ ଫେଲିୟର୍ସ ଶିଖିଛି ଆପଣ କାହିଁକି ମାନେ କେବେ ଭାବିଲେ କାହିଁକି ଭାବିଲେ କି ବିଜନେସ୍ କରିବି କାରଣ ଆପଣ ଗୋଟେ ଭଲ ଇନଷ୍ଟିଟ୍ୟୁସନରୁ ପାସ୍ ଆଉଟ୍ କରିଛନ୍ତି ସାଉଣ୍ଡ ଇଞ୍ଜିନିୟରିଂ କରିଛନ୍ତି ତ ଆପଣ ଜବ୍ ବି କରିଛନ୍ତି ବାଙ୍ଗାଲୋରରେ ତ କାହିଁକି ପୁଣି ବିଜନେସ୍କୁ ସୁଇଚ୍ କଲେ ମୁଁ ଜବ୍ ବହୁତ କମ୍ ଦିନ କରିଥିଲି ମୋ ମା ଏକ୍ସପାୟାର କରିବା ଦିନ ମୁଁ ଜଣେଇଥିଲି କମ୍ପାନୀରେ ସର୍ଟ ଟର୍ମ ପାଇଁ କୋକ୍ରେ କାମ କରୁଥିଲି କିଛି ଦିନ ସୋ ହି ୱାଜ୍ ଏ ନନ୍ ଓଡ଼ିଆ ନଟ୍ ନେମ୍ ସେ ଥିଲେ ମୋର ରିପୋର୍ଟିଂ ବସ୍ ସିନିୟର ଥିଲେ ଷ୍ଟେଟ୍ ହେଡ଼୍ ଥିଲେ ମୁଁ ଜଣେଇଲି କହିଲେ ଇଟ୍ସ ଓକେ ଟେକ୍ ୟୁର୍ ଟାଇମ୍ ତ ମୁଁ କହିଥିଲି ମୁଁ ଆ ଭିତରେ ମୋ ମା ଏକ୍ସପାୟାର କଲେ 2003ରେ ଅନଏକ୍ସପେକ୍ଟେଡ଼ଲି ତ 10th ଦିନ ତ ଜାଣିଥିବ ଯାହା ରିଚୁଆଲ୍ସ ଥାଏ ମୁଁ ଫୋନ୍ ଅଫ୍ କରେନି ସାଇଲେଣ୍ଟ ଥାଏ ମୁଁ ଆସିଲା ବେଳକୁ କ୍ଲୋଜ୍ ଟୁ 60 ମିସ୍ କଲ୍ ଥିଲା 60 ଆଉ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛନ୍ତି ମୁଁ ଗଲାବେଳକୁ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ପକେଇକି ଗଲି କି ମୁଁ ଯାଉଛି 10 କାମ ଅଛି ଫେରୁ ଫେରୁ ସନ୍ଧ୍ୟା ହେବ ସେତେବେଳେ ମାନେ ଭୋକରେ ଥାଏ ପ୍ଲସ୍ ମା ଏକ୍ସପାୟାର କରିଛନ୍ତି ସବୁ କାମ ମୁଁ କରିଥାଏ କ୍ରିୟା ମୁଁ ଧରିଥାଏ ଲଣ୍ଡା ହେଇଥାଏ 5ଟା 15 ଖଣ୍ଡ ହେବ ମୁଁ ଚାଲି ଚାଲିକି ଗଲି ପୋଖରୀ ଆଡ଼କୁ ଗାଁରେ ମୁଁ କହିଲି କଥା ହେଇଯିବି ବସ୍ ସାଙ୍ଗରେ ହାଲୋ କହିଲା ବେଳକୁ ସାଡ଼ୁ ଗୋଟେ ସ୍ଲାଙ୍ଗ ଥିଲା I couldn't get few seconds to express or to explain कि कोड थी फोनटा काढ़ी सिम कार्डटा भांगी गाड़ी पकईदी लेट्स स्टार्ट समथिंग आटा थिला मोर ग्रेजुएशन जस्ट एंड टाइम रे तापरे पेंटा सॉफ्टवेयर में फर्स्ट बैच थिलु NIT रे तो जावा सब चैलेंज तो यहाँ ना मैंने आग करवा से चैलेंज मत ड्राइव करके आज जाए आनी सब बेले एमती कहले ना तो ओनली स्ट्रगल नथिंग एल्स अच्छा संग्राम भाई आपण जर्नी को जब गोटे वर्ड डिस्क्राइब करने कहले कौन रहिबो संग्राम इटसेल्फ संग्राम संग्राम ओनली संग्राम नथिंग ओके एमती नुह आई हैवंट गॉट रिजल्ट्स मते जदि पचारे व्हाट आर योर रिवार्ड्स व्हिच यू हैव गॉट मते फील हुए आम जहाँ कर कम पैसा मिली इवन यू आर इनटू बिजनेस मु तो यही पॉड्रे तुमको क्वेश्चन करिया कथा नुह
कौन इच्छा हुए यहाँ गोटे प्रोजेक्ट सरला कौन मिल आम एक्सपेक्ट करते गोटे 6 लाख मिल 6 लाख मिलला कि 7 लाख मिलला कि 5 लाख मिलला ता सांगे जो तुम के फिल कर किसी लोक आसिकी बैक पैट कर ओह वंडरफुल होता दैट इज पैसा मिलू कि न मिलू सेई सेटा जो- पैसा रो अधिक इए लागे से जो जिनसटा मत सब ड्राइव करे आई वुड से जहाँ जो इंडस्ट्री मुझी आज जाए एबे भी अच्छी आगो को भी जो जर्नी रे जहाँ इंडस्ट्री मोर पॉकेट रे ऐड हम सब बेले आई हैव नेवर डन एनी काइंड ऑफ मार्केटिंग माय क्लाइंट्स माय सर्कल गिव्स मी क्लाइंट एंड सबुठू मत मिले सबुठू बड़ जिन मत मिले मो रेफरेल रे मत जो क्लाइंट मिलती से मत 100% सार्टिफिकेट मिले ही साटिस्फाइड थे बोली मत रेफरेल मिले नथिले बिल्कुल रेफर करना नहीं तुम जो कहलो पछपड़ वाओ जो आज तुम तो सर्विस तुम प्रोडक्ट अच्छी आमर जो प्रोडक्ट अच्छी Exactly. खाइबा माने एथे वाओ मिलिबा को आमे चेष्टा करू केमिति वाओ ही हाँ, मिलू काहे तुमर कारण सेठी- आमे खाइबा जिंस दोछु ना 40टा आइटम रु 39टा आइटम भल थिले लोक कहते गोटे खराब थिले खोजिबे निहाती कहबे। सेही जिनसटा ना सेटा जो कहते जो फार्मर धान कटा पूर्व धान पाचिले गोलाप फुलटा लगेइतिले फुल फुटिले कड़ से साटिस्फैक्शन बहुत मिले आ सेटा भी बहुत दरकार सेटा हमको किक दिए बूस्ट दिए एनर्जी करे सब किछि करे माने हमर सेटा माने स्पोर्ट्स ड्रिंक कहले भूल हेनी बैट्समैन बैटिंग कला गोटे गैटोरेटेड ड्रिंक जहाँ दिए हम सेटा सब दरकार मिली आसी सब अच्छा डीबी नेक्स्ट एटा तो गोटे आमे जानिली आपण गोटे इंटीरियर फार्म अछि सेटा केमती कोन से फार्मटा केबे स्टार्ट हेतला सेटा केमती कोन स्टार्ट करले मुझे जो क्लास 7 रे पढ़ुली तो तेज तुम्हें तो बहुत छोट होता जो बस स्टैंड रे मैगजीन मिलूला आउ गोटे जगह मैगजीन मिलूला स्टेशन रे आम जो पेरेन्ट्स मान संग जाए मुझे स्टेशन बही दुकान पर ठिया हुए जोटा भल देखा आने कथा किसी लोक बही किणती कम दाम मिले इनसाइड आउटसाइड कर गोटे बही मिलूला एत मोटा थिला बहीटा से बुक स्टोर सब किणे मार्केट बिल्डिंग गोटे दुकान थिला अधा रेट से बही मिले से बही गुड़ा भी मुझे किणे कहीं मु भावे पूर्ण बस स्टैंड इट्स नॉट मार्केट बिल्डिंग इट्स पूर्ण पुराना बस स्टैंड राइट तार एपटे मार्क पुराना बस स्टैंड गदा ही थाए मुझे कुए सपोज 2097 मसीहार जानुरी मुझे किणी आरंभ कली बट 96-95 तो बही था मुझे पैसा देके आसे भाई एटा आसले आनी फोन फान नाला मुझे 5 दिन छाड़ी आसबि आई गैदर्ड दैट बुक्स से बही गुड़ा एमती सर्कल कर बुलेगी गोटे पेन स्टैंड बनईदेवी गछर गंडी काटिक आनी मो रूम रे सेल्फ बनई एगेन से चैलेंजेस आसला आम ऑफिस काम होता नेपाल होता कि जो होता से चैलेंज गुड़ा फेस कली मत से कहना एमती नहीं एमती हुए तापर मत किसी लोग कहले तोर एत आइडियाज तू किसी करनु स्टार्ट करी छोट छोट किसी रिलेटिव घर सी रिफर कले रिफर कले रिफर कले आई हैव कंप्लीटेड ऑलमोस्ट 70 फ्लैट्स बहुत लिमिटेड काम करे से बंद कर पारे ना तू एटा कर करदे इंटीरियर डिजाइनिंग इज नथिंग आजिकल बहुत स्टडीज अच्छी बहुत एजुकेशन अच्छी इंटीरियर डिजाइनिंग उपर आर्किटेक्ट जो पढ़ुं बट ऑल अबाउट क्रिएटिविटी मु भावे ओपन आइज रे क्रिएटिविटी करहबनी बट ओपन आइज रे ड्रीम देखियो मु सब ओपन आइज ड्रीम देखे रात ड्रीम देखे तो भूली जाऊ ओपन आइज ड्रीम देखे एटा करी मु छोट एग्जांपल दउची गोटे इट माइट नॉट बी ए पार्ट ऑफ दिस फॉर मो समस्त संगे हेती गोटा आई थॉट ऑफ बाइंग ए हैरियर जो दिन भाबिली से दिन मसे भितर मत खाली रास्तार हैरियर देखाला आउ कौन गाड़ी नथिला मे बी आई एम मैग्नेटिकली कनेक्टेड टू दैट खाली देखा खाली ब्लैक देखागला 1.5 मास भितर हैरियर किनली सो से जो जिनटा ना यू सी ए ड्रीम विथ एन ओपन आइज यू कैन जट डाउन पॉइंट्स ए आड़ करियर अच्छी नहीं सेटा तो आप जो कहले कि हैरियर भाविली सेटा तो माने माइंड रो न्यूरॉन गुडा पे तो से जा भाभी तो ताई आपन देखा जीवो इंटीरियर से जो नंबर होए कि जाइए इंटीरियर भी से है आ मोर जहाँ भी प्रोजेक्ट्स अच्छी इंटीरियर केबे भी रिपीट होनी मत किसी लोग कहते एक्जाक्ट यही जिनसा कर तेजुबाबू यहाँ मोर करदेव हेनी टिके चेंज करवा चेंज कले से माने खुशी होती बहुत चैलेंजेस भी अच्छे इंटीरियर मु ऑलमोस्ट कमे देलानी बंद कर देलानी ऑलमोस्ट नहीं बहुत चैलेंज कहते प्रॉफिट भी से भाया अच्छी ना हाँ नो डाउट से तो आर्किटेक्ट मैंने आर्किटेक्ट काम कम करके इंटीरियर बेसी कर बिकज आर्किटेक्ट तो स्क्वायर फुट 2 टंका एथिरे तो स्काई इज द लिमिट जो देयर इज ए प्रोडक्ट रो प्राइस आस पारियो जोटा चॉइस है तार प्राइस नहीं इंटीरियर से क्रिएटिविटी तो कुछ नहीं
क्रिएटिविटी गोटे भारी गोटे बेकारिया कीड़ा मो भीतर पशिक अच्छे जाऊनी जमा जीवनी भी ଭଲ ନା ସେଇଟା ମାନେ ରହିବା ଦରକାର। ଆଚ୍ଛା ଯେଉଁ ଡିବି ନେକ୍ସଟ କଲେ ଡିବି ନେକ୍ସଟ କାହିଁକି ନାଁ ଦେଲେ ଡିବି ନେକ୍ସଟର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ କ'ଣ କିଛି? ଆପଣ ମାର୍କେଟକୁ ଚିନି ଆଣିଲେ କ'ଣ କୁହନ୍ତି ଦୋକାନରେ ଚିନି କେତେ ଦେବା କୁହନ୍ତି ଯେତିକି ଆଣିବି ଯଦି 500 କହିଲେ 500 1 କିଲୋ 1 କିଲୋ 5 କିଲୋ 5 କିଲୋ କିଲୋଗ୍ରାମ ଯେମିତି ୱେଟ୍ ଜିନିଷକୁ ଆମେ କେଜିରେ ୱେଟ୍ କରୁ ଲିକ୍ୱିଡ଼ ଜିନିଷକୁ ଲିଟରରେ ୱେଟ୍ କରୁ ସାଉଣ୍ଡକୁ ମେଜର କରାଯାଏ ଡେସିବଲରେ ଡି ଆଉ ବି। ଆଚ୍ଛା ସାଉଣ୍ଡର ମଧ୍ୟ ଗୋଟେ ମେଜରମେଣ୍ଟ ଅଛି। ଆଜ୍ଞା ସାଉଣ୍ଡକୁ ଆମେ ଡେସିବଲରେ ମେଜର କରୁ ଡିବି ଦ୍ୟାଟ୍ ଟୁ ଡି ସାନ ବି ବଡ଼ ତ ସାଉଣ୍ଡର ୟୁନିଟ୍ଟାକୁ ଆମେ ନେଇଗଲୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦୁଇଟା ଲେଟର ତାପରେ ମୁଁ ଦେଖିଲି ସାଉଣ୍ଡର ନଲେଜ ଅଛନ୍ତି ସାଉଣ୍ଡ ଇଞ୍ଜିନିୟର ଭୁବନେଶ୍ୱର ଅଛନ୍ତି ମୁଁ ଜମା କହିବିନି ମୁଁ ଆଗ ସଜେଷ୍ଟ କରିବା ଲୋକ ଆପଣ କମ୍ ପାଇବେ ଆପଣ କ'ଣ ଏଇଟା କିଣିଦେଉନୁ କାହିଁକିନା ଫ୍ରି ସଜେସନ୍ କିଏ ଦେବେନି ପୁରା ତାଙ୍କର ଯଦି ବିକ୍ରି ହେବାର ଥିବ ସେ କେବେ ଏଇଟା କିଣ ମୁଁ ସବୁବେଳେ କୁହେ ଟିଭି ଆମେ ବିକୁନୁ କିନ୍ତୁ ଏଇ ବ୍ରାଣ୍ଡଟା କିଣ ଏଇଟା ରେଟ୍ କମ୍ ଭଲ ଜିନିଷ ଦେବ ଡିବି ଆମେ ସାଉଣ୍ଡକୁ ଗୋଟେ ନେକ୍ସଟ ଲେଭେଲକୁ ନେବାକୁ ଚାହୁଁଥିଲୁ ଡିବି NXT ସିମ୍ପଲ୍ ଦିନ 11ଟା ବେଳେ ଭାବିଲି ରାତି 11ଟା 12ଟା ଭିତରେ ଲୋଗୋଟା ବନେଇଲି ଇଟ୍ ହାଜ୍ ବିନ୍ ଡନ୍ ବାଇ ମି ଡିବି ନେକ୍ସଟ ବଟ୍ ଆମ କମ୍ପାନୀ କହିଲେ ଆମେ ଏଗେନ୍ ସେଥିରେ 4ଟା ୟୁନିଟ୍ ରଖିଛୁ ଅଡ଼ିଓ ଭିଡ଼ିଓ ଆକୋଷ୍ଟିକ୍ ସିଟିଂସ୍ ଖାଲି ଚଳଚ୍ଚିତ୍ର କହିଲେ ଆପଣ ଖାଲି ଭିଜୁଆଲ୍ ଦେଖିଲେ ହେବ କି ସାଉଣ୍ଡ ବି ଦରକାର ସାଉଣ୍ଡ ଦେଖିଲେ ଆପଣ କାଠ ଚୌକରେ ଦେଖିଲେ ବସିଲେ କେତେ ସମୟ ଦେଖିପାରିବେ ସିଟିଂ ବି ଦରକାର ଆଉ ଆକୋଷ୍ଟିକ୍ ଗୋଟେ ବଡ଼ ପାର୍ଟ ସାଉଣ୍ଡର ସୋ ଅଡ଼ିଓ ଭିଡ଼ିଓ ଆକୋଷ୍ଟିକ୍ ସେଟିଂସ୍ वी आर ऑल ମୋ ପାଖକୁ ଯଦି 20 ଜଣ ଆସିଥିବେ ଡେମୋ ଦେଖିବା ପାଇଁ ସେଥିରୁ 9 ଜଣଙ୍କୁ ମୁଁ କନସଲଟେସନ୍ ଦେଇକି ଛାଡ଼ିଦିଏ ମୁଁ କିଛି ଲଗାନ୍ତୁ ଆପଣ ଯାହା ସେ ଏତେ ନାଇଁ କଷ୍ଟିଂ ପାଇଁ ବି वी आर डूइंग गुड लास्ट 3 years ଭିତରେ वी हैव कंप्लीटेड क्लोज अराउंड 55 प्रोजेक्ट्स होम थिएटर्स रेसिडेंशियल रे गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स आम 7-8टा करूँ ओडिशा भितर ऑडिटोरियम्स 6टा आउ पुराणा जो डीबी नेक्स्ट न करी 7 वर्षर एक्सपीरियंस देखिले ऑल ओवर इंडिया रे वी हैव कंप्लीटेड मोर देन 100 प्रोजेक्ट्स आम पैन इंडिया काम करूँ ଓ ପ୍ୟାନ୍ ଇଣ୍ଡିଆରେ କାମ କରୁଛନ୍ତି। ଆଚ୍ଛା ଆପଣଙ୍କର ମେମୋରେବଲ୍ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ କେଉଁଟା ଯେଉଁଟାକି ସେଇ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟରେ କାମ କଲେ ଆପଣ ବହୁତ ସାଟିସ୍ଫ୍ୟାକ୍ସନ୍ ପାଇଛନ୍ତି ଆଉ ସେଇଭଳିଆ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଆପଣ ମାନେ ଆପଣଙ୍କ ଡ୍ରିମ୍ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ସେଇଟା ଅଲରେଡ଼ି କରିଦେଇଛନ୍ତି ଆଉ କରିବାକୁ ଅଛି? ମୁଁ ଟିକେ ରିଫାଇନ୍ କଲେ ପୋଏଟିକ୍ ଲାଗିବ ମୋର ସବୁତକ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ରିମାର୍କେबल आमको कौन हुए एठी आउ 2 वर्ष 3 वर्ष पर लोक घर कला प्लान करेंगे गोटे रूम आम कर जोटा कि थिएटर करवा आर्किटेक्ट प्लान देते आर्किटेक्ट जब आम साथ भी कनसल्ट करते आम पूरा प्लान करदे एवं जितेटा प्रोजेक्ट आम करूँ इफ आई एम नॉट रॉन्ग 10% प्रोजेक्ट से रूमटा से थिएटर पे बनई आउ 90% रूम फॉर एग्जांपल तेजु कहब संग्राम भाई मुझे मो घर करी तुम घर कौ रूम कर टीवी रूम कर बेडरूम कर माँ रूम कर जोटा बड़ भाईर पुओ पाई रूम अच्छे कर से रूम झरका 2टा थी बाथरूम गोटे थी कबाट थी सबू प्रोजेक्ट मोर चैलेंजेबल थाए बट जमती कहले जदि गोटे प्रोजेक्ट को मोर नेम करी गोटे प्रोजेक्ट मोर खंडगिरी रे थिला से रूम रो डायमेंशन भी थिला बहुत बड़ रूम थिला हाइट बहुत कम थिला तांको रिक्वायरमेंट थिला स्क्रीन बहुत बड़ हम सिनेमा हॉल रो फीलिंग तांको दरकार सेठी बहुत चैलेंजेस थिला सीलिंग और फ्लोर लेवल को केमती मैच करवा तो सही रूम रो ऑडियो वीडियो आमर बेंगलोर ऑफिस रूम हेड ऑफिस आसे एटी एतिक वाटेज स्पीकर दब हाइट या रखियो चैलेंज थिला इंटीरियर को ऑडियो संगे मैच करवा अच्छा क्या ऑडियो विजुअल तो लिखी छाड़देवे या ही कर सी जानवे ना तुम छात 8 फुट अच्छी कौटी झरका अच्छी 3टा विंडो थिला आम विंडो को एगेन आकोस्टिकली बंद कलु सिमेट्रिकली स्टेयर जमती गला सीलिंग को सेमती करेलु आ क्लाइंटर जहाँ थिला 180 इंचेस स्क्रीन देलु गोटे जिनस स्क्रीन तले गोटे कनसोल से कनसोल न देकी आम पछरे देलु दैट क्लाइंट वाज वेरी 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 हैप्पी घर प्रतिष्ठा दिन आम जाइलु आम टोटल टीम थिले सेठी सकाळु संध्या जाए फुल डे रे घर समस्त गले घर तो बहुत भल कर सिनेमा हॉलटा कर देचु रे घर भितर ही वाज वेरी वेरी हैप्पी तांको आम 6टा 7टा लीड पाइलु 5टा कन्वर्टेड अच्छा तो से कौन था ना कबाट डोर साइड रे कहे स्क्रीन रखु आम से सजेसन गुड़ा फ्री दौ क्या दरकार कि से करूँ मुझे सब कहे आमठू न करूँ जहाँ करूँ दिस इज द सिस्टम मोर जो मैनेजर अच्छा प्रदीप्त बाबू आप जानते से कहते सार आप नी मुझे भल सेल कै आपड़ जो 8 लाख भाविकी मेन्टेली आप 4 लाख कहे कि दियो सर सेमती हुए मुझे सेमती हुए आमको ये रहार अच्छे से बुले कि 10टा लोक आणिक देवे तो मो भी सब प्रोजेक्ट मोर मेमोरेबल
इच एंड एवरी मत गोटे कथा कहतु आपण तो माने पूरा होम थिएटर बनाती राइट तो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन टेलीविजन और होम थिएटर देखो मु जनरली मु फील करुँची एटा मे बी मो व्यूअर्स माने भी फील करथबे होम माने टीवी तो आम घरे माने ड्राइंग रूम रे बसिले देखिले गले व्हाटएवर कन्वीनियंट बट जदि आप होम थिएटर जदि करेंगे से स्पेसिफिक टाइम देवा पड़ो से टाइम आम मूवी थिएटर भी देखी पारे तो कहीं आम होम थिएटर ना कौन डिफरेंस दी जन भितर कहीं आम होम थिएटर ना से मत जना बिल्कुल प्रश्न भितर 5टा खंड प्रश्न थिला मु शॉर्ट रे नहीं ऑब्वियसली 5टा प्रश्न पचारि कहीं गोटे क्वेश्चन पचे पचे पचारा बेलू कोटे मैच करेंगे से 5टा उत्तर से 5टा प्रश्न उत्तर एकाथरे देवी गोटे मीडियम ऑफ आंसर देवी प्रथम कथा मु लास्ट क्वेश्चन आंसर आग दूसरी व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन होम थिएटर एंड सिनेमा हॉल यू हैव ए होम थिएटर एट योर प्लेस वी हैव मल्टीपल सिनेमा हॉल तमें बिजनेसमैन डॉक्टर अच्छा मोर मैक्सिमम क्लाइंट डॉक्टर अच्छा क्या तमें बिजनेसमैन मो संगे एमती बहुत थर हो बहुत सारा मैरिड लोक संगे एमती हो फिल्म हॉल टिकेट कटाई आइदर समस्ते लेटर जी ना कहे माँ तू टे जा मु पहुँच यू कैनॉट वॉच मूवीज एट योर ओन टाइम सिनेमा हॉल रे फर्स्ट सेकेंड हूँ सिनेमा हॉल बहुत सारा रेस्ट्रिक्शंस अच्छी तुम्हें तुम घरे तुम स्टाइल रे छुआ संगे देख लो वाइफ संगे देख लो माँ संगे देख लो योर प्लेस सेटा हूँ सबुठ बड़ डिफरेन्स सबुठ बड़ योर टाइम महाराजा तुम 12टा फिल्मटा कहीपर मुझे गोटे 15 देखा स्टार्ट करी यू कैनॉट इवन इफ यू बाय ऑल द टिकेट्स यू कैनॉट तुम टाइम रे जो फिल्म रिलीज ही पड़ेगा कौट देख तुम होम थिएटर निजे देखिपर यहाँ हूँ सबुठ बड़ डिफरेन्स थी सेकेंड हूँ जोटा कहले टेलीविजन और होम थिएटर भितर कौन डिफरेन्स टेलीविजन भी आमको जिन देखा चलचित्र सिनेमा कॉमेडी शो देखा होम थिएटर आम टेलीविजन यूज करूना बट समस्त नजर अच्छी होम थिएटर सिस्टम्स माने स्पीकर कि टीवी लगेदेल हम से गोटे साउंड सिस्टम होम थिएटर नु प्रथम कथा हूँ होम थिएटर शुड कंसिस्ट ए प्रोजेक्टर स्क्रीन पदे टेक्निकली कहबी आप जानी मुझे कहला पर टिके क्लीयर आउट हो आप टेलीविजन रे एलईडी एलसीडी एलईडी ओलेड क्यूलेड सो मच ऑफ टेक्नोलॉजी एलईडी वॉल से गोटे लाइट एलिमिनेटिंग जिनसटा अच्छा आप मोबाइल टॉर्च को देखिए जहाँ बल्ब को देखिए जहाँ आप टीवी को देखिए सैया सेठू लाइट बाहरुची पड़ुची कौटी आप आखिरे तापर आप देखुं इट हैज योर रेटिना प्रोजेक्टर रे कौन हुए प्रोजेक्टर लाइट बाहर पड़ो स्क्रीन रे सो यू वॉच द रिफ्लेक्शन ऑफ द लाइट नॉट द लाइट इटसेल्फ अच्छा तो प्रोलॉन्ग्ड वॉच पे सबु बेले गोटे प्रोजेक्टर स्क्रीन भल आम टाइम रे 50 इयर्स 60 इयर्स 100 इयर्स तले गाँव में धड़ा धोती टांगी देउथिले नहले कांथ ठाडू चून कर देउथिले सेठी पकेबा सी तो सब तक हार्मलाइट से एब्जॉर्ब कर देला आम रिफ्लेक्शन देखुथिले एक्जाक्टली सूर्य को डायरेक्ट न देखी मिरर रे देखियो जहा आम सेंसर प्रोजेक्टर स्क्रीन करू तो जदि प्रोलॉन्ग किए देखुचंती ताहले यू शुड गो फॉर प्रोजेक्टर स्क्रीन आउ गोटे जिनस यू वांट समथिंग टू वॉच बिग टीवी आसीगला आप 100 इंच 100 बियॉन्ड दैट कौट आसवे यू कैनॉट वॉच ताप प्रोजेक्टर एगेन साउंड सिस्टम जब रेडीमेड मिलला मार्केट आप कि नहीं आसवे आम भी किणी आनीपर दोज आर सिंगल सिस्टम होम थिएटर माने लाइटनिंग है आप लगे घड़घड़ी ऊपर आसला फुटबॉल रे किए बॉल मारला बैक पोस्ट माड़ला यही पट कर्नर माड़ला आपको बैक पोस्ट यहीपट कर्नर साउंड आस दैट इज कॉल्ड सराउंड साउंड विथ एटमोस्ट ताप दबा गोटे कन्फिगरेशन दरकार हुए से कन्फिगरेशन आम दऊ आप घर मापिलु मेजरमेंट हाइट आम कहूँ केते इंचर स्क्रीन लग पार कन्फिगरेशन स्पीकर कौन अकॉर्डिंग टू योर बजेट 15 लाख स्पीकर ने कि 1.5 लाख इट इज अप टू यू डिफरेन्स जानले गोटे प्रथम कथा विजुअल सेकेंड हूँ साउंड सराउंड एटमोस साउंड आनीपारे थर्ड हूँ घरे आपन किए कहबनी आपन टीवी आपण चॉइस आनले सोफा वाइफ चॉइस आनबे सोफा आनला आप 2टा जिन देखुए बसिया को गदी केते कंफर्टेबल अच्छी देखियो केम लगुच पोस्चर के देखते ना बैक सपोर्ट के देखते दैट वी सजेस्ट रेक्लाइनर मो पाक जो मैंने आसती मुझे एबव 50 जब अधिक देखिए हार्ड सीट नि बटन चिपी देले रेक्लाइन हो कि उठिला बेलू अंटा लगे
अच्छा हार्ड सीट नियंतु आम सजेस्ट करूना सब 3 पिलो जो छुआ अधिक अच्छा आम तो बसले आम बैक पेन बाहर जीव सो सेटा गोटे है आउ गोटे हूँ व्हाट यू आर वाचिंग दैट यू विल डिसाइड नॉट सिनेमा हॉल ओनर्स if you have the capacity to watch on the OTTs जहाँ चाहिए आउ एबे तो देखलिनी मूवी रिलीज रो 1 month व्हाट यू वाच हाउ टू वाच सेटा that is डिपेंड your wish तो if you have the remote in your hand you are the person who will decide not others बट या गोटे रिक्वेस्ट में समस्त करे सर पॉज करिवे मोबाइल नहीं सिनेमा हॉल भीतर जी ना लागे पॉसिबल सेम डे सेम सिनेमा जो रिलीज होची हमें घरे बसी से देखि परिबा की इट इज पॉसिबल आगुरु थिला यूएफओ खाली मूवी हॉल को दउथिला परमिशन एबे सेमती नाही एज कंपेरेबली इट इज बिट कॉस्टलियर कहना से माने वॉच करि परिबेनी तेजु यूएफओ रो परमिशन नै कि एका देखिला कि 100 लोक डाकी देखै देला इट इज बिट कॉस्टली लुलिया आसले डेमो पई मत फोन कले कहले अरे से फिल्मटा रिलीज हेले देखिबोनी बोल भाई देखियो ना तो ये देखियो माने हमें लाइसेंस नहीं नु आपण देखि आपण ते लाइसेंस तबे कोन लाइसेंस होची हां रिलीज डे रे अच्छा नल तो लोक फिल्म समझ जाई देखिबे हम छात पर पकई देखि दो 50 जन डाकी दो सर्टेन फीस अछि एज कंपेरेबली इट इज प्राइसियर कहना जो थाई नोट एक्साइटमेंट आज रिलीज हला फर्स्ट डे फर्स्ट शो से यूएफओ लाइसेंस बट एबे इट इज वेरी फ्लेक्सिबल नहीं परिबे आपण नहीं परिबे संभव अच्छा ये जो होम थिएटर जो आपण जो डीबी नेक्स्ट रो जो होम थिएटर केते टंका रो स्टार्ट हे जाउछ स्टार्टिंग प्राइस जेमती आपन कहउतली 90% क्लाइंट मोर आसंती तांकर डेडिकेटेड रूम न थाए मूवी थिएटर टाइप रो होम थिएटर बनेबे आमे तांको सजेस्ट करू 55 इंचेस टीवी अछि आपन घरे ना सर अछि टीवी थाउ वी हैव ए साउंड सिस्टम सिंगल बार जोटा आपन को एटमॉस भी दबो सराउंड भी दबो गुड साउंड सिस्टम मो जगह वी हैव ए ऑफर ऑलवेज 2.5 lakhs रे 75 इंचेस रो टीवी संगे साउंड बार 2.5 lakhs रे आपण स्टार्ट हे जाउछ आज्ञा अच्छा आपण ई कला भितर डीबी नेक्स्ट कोड कोड चैलेंज आसी केमी जार चैलेंज आसी चैलेंज आसे आज डेट रे ओटीटी जेंती पॉपुलर हेलानी Amazon फ्लिपकार्ट भी सेमते बहुत पॉपुलर है स्नैपडील बाथरूम गला लोक फोन नियंती से देखि दी पळे आछंती 3400 टंका प्रोजेक्टर आपण भी देखथिबे ऐड आस्थिबो 2200 टंका स्पीकर गूगल दे दुची फर्स्ट पेज रे सोनोडाइन कला 3000 टंका रे एटमॉस साउंड सीडी आज्ञा हमें तार कॉइलटा तो हमर 12000 आज्ञा खाली कॉइलटा सेति पे बट गोटे जिनस आमे खाली होम थिएटर बेले एमते नाही मते क्लाइंट अछंती कहंती खाली आपण एवीआर टा दियंतु दबा बट मोर कंसल्टेंसी जोटा एग्जीक्यूशन चार्ज मुनी सेटा नै परबिनी मु कोइ आपण किनि आनंतु मो पिला जी लगे देस बालेश्वर खाली एवीआर लगैलो जा सर्विस चार्ज जस्ट सर्विस दे परबु किंतु लोक बुझंतिनी मु आ गोटे जिनस कहि रखिबी आमे कोनोसी कंज्यूमर प्रोडक्ट्स डील करू नाहु सोनी इज ए कंज्यूमर ब्रांड कंज्यूमर प्रोडक्ट माने कोन आपण कंज्यूमर स्टोरेज किन पारि डोमेस्टिक यूज डोमेस्टिक यूज सोनी जे कोन से आपण कंप्लीट कमर्शियली सब डील करंदी प्रोफेशनल सीरीज हमर जहाँ भी ऑडियो सीरीज अछि सब तक प्रोफेशनल सीरीज सो प्रोफेशनल सीरीज रे गोटे पैटर्न थाए प्रोफेशनल सीरीज को आपण मॉल रे सेल्समैन लगै बिकि परिबेनी प्रोफेशनल सीरीज को प्रोफेशनल ही बिक परिबे सपोज तेजु बाबू खाली आसिले कहलो बहुत पैसा जोड़े बड़ स्पीकर लगेबी तो सेल्समैन हेले आपण गोटे 10 लाख जिनिस बिकि देबे बट सेटा कोठी लागिबो लागिबा पे जगह उचित अछि कि नै से सजेस्ट करिवेनी सेति पे ऑलवेज द प्रोफेशनल प्रोडक्ट हैज टू बी सोल्ड बाय ए प्रोफेशनल आपण आ गोटे सिंपल 15 सेकंड गोटे एग्जांपल देबी ब्यूटी प्रोडक्ट सबट मिलुची भलो पार्लर गले तळे प्रोफेशनल नै प्रोफेशनल एटर मु भल से आवार अछि हां तमे ब्यूटी जा बाहर जति मु जो शैम्पू फेस जोडा किनले से मु जेनेरिक पूरी किनुची बट सैलून रे सेटा प्रोफेशनल यूज होची राइट सो प्रोफेशनल आमे ऑडियो जेहेतु डील करू आमे काफी सारा कंपनीज रो लैंडिंग पॉइंट अछि ओडिसा रे आउ के बिक्री करि परिबेनी बिकॉज़ दे डोंट हैव प्रोफेशनल अच्छा आमे ही अछु रिक्लाइनर इन इंडिया रे आमे ओडिसा रे ओनली वन जो प्रोफेशनल कंपनीज रो आमे अछु डिस्ट्रीब्यूटर कहले हबो रिटेल पॉइंट हेले हबो से सब कंपनी रे मोर कंपनी रो नाम मो ना और नंबर मेंशन अछि
जदि एमती किसी कंपनी जोटा मु डील करुँची आप ओडिशा किसी डायरेक्ट इनक्वारी देले आपण पाक मेल पड़ेबो मो नंबर डिटेल्स कॉन्टैक्ट डीबीनेक्स मिस्टर संगर मुंडे तो आम प्रोफेशनल सीरीज डील करूँ बट लोकंर गोटे आइडिया अच्छे प्रोफेशनल सीरीज मैंने बहुत कस्ट ता नुहे आज्ञा आप जानते टीवी प्रोफेशनल सीरीज अच्छी आपड़ जो घर टीवी लगे सपोज जन पर बहुत पैसा अच्छे मुझे दामिक जिन लगे सोनी 4.5 लाख टीवी लगेदी से टीवी आप टीवी से प्रोफेशनल टीवी कौन फरक कहींपर फरक हूँ आपण टीवी तैयारी आट ए स्ट्रेच 6 घंटा 8 घंटा चलिए आपण टीवी को एयरपोर्ट रे मॉनिटर हिसाब से यूज करहबनी 24/7 चली पार ना। अच्छा प्रोफेशनल सीरीज आर मेंट टू रन 24/7 इन ए रगेड क्लाइमेट। अच्छा आम टीवी टे गला आप वाइफ को बागे पोच टे नोटिफिट आस प्रोफेशनल सीरीज आर्मोड लगी सो देर इज ए सीरीज होम थिएटर रे आम प्रोफेशनल सीरीज नदे नॉर्मल सीरीज दे पारे होम थिएटर आप कहे गोटे फिल्म देखिले बड़ भाई आसला तू देखना ठंडा करवा प्रोजेक्ट ता तो नुहे ना ऑल आर प्रोफेशनल सीरीज से डिफरेंस आम सजेस्ट करूँ मुझे एबे भी कहूँ डीबीएनएस को आसतु डेमो नियंतु मुझे आप मल्टीपल जमी कहले होम थिएटर कौन रेट जब आप जगह ना मुझे आप टीवी लगी गोटे साउंड सिस्टम नियंतु साउंड भल लगे दरकार होम थिएटर जब करेंगे वी आर हियर जदि आम व्यूअर भितर जदि कि जो मैंने रुचि रखी था ये बिजनेस से जदि करने ट्राए करेंगे हो पार कि ना जदि आप किसी फ्रांचाइज हो कि ना आप किसी डिस्ट्रिक्ट कि अलग अलग डिस्ट्रिक्ट हो कि अलग टाउन रे से करेंगे कि करेंगे केमती करेंगे सीटा आप फ्रांचाइजी सेगमेंट आम ना बट हाँ आउ गए जिन कह देखी किसी लोक भावती मुझे सपोज तेजु काली गोटे आमर यहाँ मुझे कहीदिए आमर यहाँ एक्सपीरियंस सेंटर आम ये जिनस बिकुनु आपड़ आसवे देखिए भल लगे जब लगे चाहिए ताहले आम जी सजेस्ट करूँ तो किसी लोक था कहती मु गोटे सुना दुकान करची तेजु कौन बाहर सुना दुकान कर बेपार कमिबो सेमती हुए मु टिके उल्टा भी बिलीव करे इवन यू ऑल्सो बिलीव करिया उचित जदि मल्टीपल आउटलेट्स मल्टीपल एक्सपीरियंस सेंटर्स खोलिबो मु जदि मो बेपार पे चेष्टा करुच्ची सी भी चेष्टा करेंगे ताहले रिजल्ट लॉन्ग टर्म मिलिबो लोकों का अवेयरनेस बढ़िबो सिनेमा हॉल 10टा जगह 30टा हेले सिना अधिक लोक सिनेमा देखिबे ऑब्वियसली ओडिसा कौन कौन सिनेमा हॉल नहीं मिली ओडिशा फिल्म ओडिया फिल्म रिलीज हो पारनी पछरे अच्छी तो एक्सपीरियंस सेंटर मु भी चाहूँगी ओडिशा रे आमे पैन इंडिया कही दउछु कहवा बहुत सहज तेजु बाबू तते तेजु डाके कहवा बहुत सहज पैन इंडिया पैन ओडिशा काम करनु बरगढ़ रू गोटे इनक्वारी आसला मत कहले आप आसिक विजिट कर जातु तुम्हें कह बरगढ़ थरे जाई विजिट कर आसो 4 थर विजिट कर जापर ठीक अच्छे क्लाइंट कहले मुझे 10,000 टଙ୍କା दबू थरे आसापी आम 3टा पिला जीवे से 3टा पिला दरमा तो गोटे दिन 15,000 टଙ୍କା माने बट स्टिल आम जाऊँ आम कैटर करूँ आम चाहूँ कि एक्सपीरियंस सेंटर छोट मोट बनू एमती बड़ न बन गोटे रूम था लोक एक्सपीरियंस करूँ अवेयरनेस बढ़ू अवेयरनेस बढ़िले क्लाइंट बढ़े 10टा जगह 30टा क्लाइंट हो गले मो क्लाइंट से बांटिलानी सी 12टा कले मुझे 8टा करी बिजनेस बढ़ो जो मैंने कह चाहूँगी एगेन से मैंने मत कंटाक्ट करूँ आम कहीदेवा सेगमेंट वाइज अच्छी बहुत स्कोप अच्छी आपड़ किसी ट्रेनिंग दे पारिबे कि से बिल्कुल दे पारिबे मोर सबुबेले सजेशंस अच्छी कंसल्टेशन मोर सबुबेले फ्री एमती भी मो पाक आसी लोक बुझिके जाइछंती आम चाहूँ एक कथा भी कहते आम गोटे एक्सपीरियंस सेंटर छोट करूँ मुझे मुझे सेटअप करके आसबि आप बिजनेस पाइले डायरेक्ट करूँ ना आम बिजनेस पाइले आमको देव आपको देदेव बोल ना आप डायरेक्ट करूँ किनीपारे आप जो सीरीज जिन बिक्री हम करूँ किसी असुविधा नहीं क्या अवेयरनेस बढ़ी पारनी मु गोटे लोक के जन कैटर करी मु गोटे दिन में 3टा 4टा 5टा डेमो दे पारि गोटे दिन 20टा डेमो दे पारि से जो 14 लोक गले से टीवी किदेवे दुकान जाके तो मार्केट कार खराब है आमर खराब है अवेयरनेस दरकार बिल्कुल करूँ आ लोक रिक्वायरमेंट बढ़ला 5 वर्ष तले क्रेज थिला तेजु घरे जिम तापर गोटे क्रेज है निज घरे स्विमिंग पूल एबे गोटे क्रेज होम थिएटर घरे गोटे होम सिनेमा हॉल कर घरे चल चल देखिए टे आ मोर क्लाइंटेल कौट जान अनुगुल रे जड़े कले 3टा केउझर गोटे कली 4टा केउझर सुमित सारण अच्छा बहुत सुंदर थिएटर बहुत सुंदर कर घर बहुत पैसा कर थिएटर बहुत सुंदर कर सी कहले आठू जहाँ अधिक हो पार माने ही वाज रेडी टू स्पेंड 35 to 40 lakhs मुझे बजेट 19 लाख रखिली से कहले आउ कर सर दरकार ना आपन स्पेस
आउ बड़ लगी पारिबनी सो देखंतु जदि गोटे सजेशन आपन भल जने पाइछि इन फूड इंडस्ट्री हो कहीं तेज बाबू आपन तो निजे रेस्टोरेंट निजे कैटरिंग सबुतिर अच्छे आपन तो बोधे मोर देन 150 रेस्टोरेंट सेटअप कर सारे आपन कहीं कर अवेयरनेस बढ़ुची लोकर कैन यू से कि भुवनेश्वर सारा लोक आपन खाइक दे परिबे रेस्टोरेंट कर देना ना तो कैटरिंग इंडस्ट्री तो अवेयरनेस बढ़ू ना କରିବା 99 ରୁ आज जाए 25 वर्ष रे माने बहुत माने फूड इंडस्ट्री बहुत ये से तो बहुत कम रेस्टोरेंट थिला कम बिजनेस होतला आज बहुत रेस्टोरेंट अछि बहुत बिजनेस हो एग्जैक्टली से जिनसे कहूँ अवेयरनेस हवा दरकार लोक बढ़ुंट मु सब बेले वेलकम करे मत जमा मत कहीं कंप्यूटर लगती जदि कंप्यूटर लगी था आपण इंडस्ट्री माने आपण मान जोटा फेवरेट इंडस्ट्री गोल्ड इंडस्ट्री आगुरी तो राजमहल छकार आम गोटे जगह था 40टा दुकान एबे केमजी साइड रे और दुकान खोलुची दे आर डूइंग बिजनेस जनपद स्पेसिफिक पर गोल्ड पे बोलते सेति तो जनपद रेट ही बढ़ी गला कटक रोड स्पेयर पार्ट्स बापूजी नगर इलेक्ट्रिक नहीं आमे चाहूँ इंडस्ट्री अन्य आसतु कहीं ओडिशा गोटे अपग्रेड हवा को जाऊँ एवरी डे पीपल आर गेटिंग मोर एजुकेटेड मोर अर्निंग्स मोर स्पेंडिंग्स कौटी खर्च करेंगे आ मु चाहूँगी एठी किसी लोक आसतु एठी खर्च करन से दयाकोरी से जो बॉम्बे दिल्ली रे खर्च करी एठी कमे कि सेठी खर्च करी नहीं आगुरु भी थिला ओडिसा रे जो माने कि बॉम्बे दिल्ली रु प्रोक्योर करथले बट अबे लोकल करछोंदी आपण एमिति केबे सर्विस देइछोंदी कि जाउ सर्विस देइछों सेटा किंतु दिल्ली रु आस्थियो सेमान सर्विस दोन आपण देथिबे मु से फॉरेस्ट पार्क रे प्रोजेक्ट कलु सी तांकर पिला से तार पकई दी पळेले मो डाकिले से माने इंस्टाग्राम मु देखिले एंड मोर सबुट बड़ टीममेट होची इंस्टाग्राम थैंक यू एंड लव यू इंस्टाग्राम तो से डाकिले हम जाइतिले ता घरु जाइतिलु तांकर वेस्ट बेंगल रु केबल पकईथिले अगेन आई एम नॉट नेमिंग द मु ना नौनी से कंपनी रो फिनोलेक्स रो इलेक्ट्रिक तार पकईथिले मु कहले स्पीकर तार कहीं ना एगुड़ा इलेक्ट्रिक तार गुड़ा से तो कहले एटा भल हम मुझे मोटे कनेक्ट करंतु तांकर गोटे पिला से मु कथा हेली बोले अरे बाबू ये जो केबल डाले हो इसका स्पीकर तार कहाँ है ना इसमें मत कहला आप कौन मुझे नहीं मैं इनका दोस्त हूँ आया था ना इलेक्ट्रिक ट्रैवल करता है आवाज़ नहीं ट्रैवल करेगा मान जो तार इलेक्ट्रिक जाऊँगी से कौन साउंड जीवनी मुझे आज्ञा नमस्कार कली तापर से कहले सब स्पीकर थुआई सब इवेर थुआई कहले इनस्टलेशन आप कर आम पिला टोटल टीम कनेक्ट करके आमर ये कौन कि सजेसन ये दिखते तेज प्रडक्ट बिकिदेवे प्रडक्ट पोस्ट मेंटेनेंस कहीं कहते मोर गोटे एक्सपीरियंस अच्छी जो डॉक्टर अच्छा सर नहीं सेटा सब सर्विस इंडस्ट्री सेम थाए सब इंडस्ट्री रे विष्णु सार बोले जो डॉक्टर अच्छा बहुत भल बंधु मोर से मत सार सार डाक बहुत भल सर मो रिव्यू देते तांकर चैलेंज थिला तांकर रूम रे प्रोजेक्टर और एसी रो प्लेसमेंट पई हम लगे के आसलु तांकर घर प्रतिष्ठा आम थिलु पूरा जेहेतु से डॉक्टर आईसीयू इंचार्ज अच्छा एमकेसीजी रे बहुत रेयर आसती टाइम हुए मैडम भी बैंक रे भल पोजिशन अच्छा से जो प्रोजेक्टर ऑन कले ठंडा लगे एसीटा बंद करदे प्रोजेक्टर भेपर हो गला से फोन कले आम टीममेट आम टीम पिला मत फोन कले कहले सर तांको प्रोजेक्टर बारंबार भेपर हो मुझे कैसेट एसीटा लगी जो एसीटा प्रोजेक्टर मुव कर ब्लोयरटा लॉक कर दियो एसी वाला लॉक करदे सर्ट आउट हो गला प्रोजेक्टर जी बिकुचंती से प्रोजेक्टर 300 मार्जिन पाई से एचडीएमआई केबल 2000 मार्जिन पाँच से एचडीएमआई केबलटा जो मार्जिन है बिक दौरान से कहूना फाइबर ऑप्टिक केबलटा भल केबल से कहते गोल्ड पिन लगी कौट द ब्रांड्स आम पाखे सब बेले प्रोफेशनल ब्रांड जिन पाइबे सजेसन मुझे सब देवी कहीं मु बिलीव करे आज गोटे लोक बेटर सजेसन पाईगला ना फॉर एग्जांपल तेजो को निजे आसले तेजो को रिक्वायरमेंट ना सजेसन मोर भल लगिला व्हाट यू विल डू इज आपण दीटा सांग मो पाक पठेदेवे आई गेट ए गुड क्लाइंट अच्छा वेल आउ गोटे जिन जाना जो मैंने भी भावुंट कि घरे होम थिएटर आपणकर माने ये एक्सपीरियंस माने गोटे सिनेमा थिएटर करेंगे बोली तो तांको बेसिक कौन रिक्वायरमेंट दरकार आपण माने कौ भाया देखते मो पास पैसा अच्छी किंतु रूम से भाई आप ना मो पास रूम तो मुझे थोड़ी ना करी तो कौ भाया कौन बेसिक्स रहा दरकार तीन टा जिनस मन रखिए फास्ट हूँ जो मैंने घर कर तो आम करेक्शंस करूँ जो करुँच अंडर कंस्ट्रक्शन अच्छे तीन टा जिन मन रखिए रूम साइज वेरी सिंपल 1:2 हम हेले भल सपोर्टिव माने कौन 10 फुट चौड़ा हेले 20 फुट लंबा
अच्छा 12 फुट चौड़ा हेले 24 फुट लंबा सब 1:2 करेंगे फर्स्ट सेकेंड होची मिनिमम सीलिंग हाइट बीम जोड़ी सरुची ता तळकू 9 फुट थिबा उचित 9 फुट हेले हमको गोटे भल हैंड मिलिबो काम करी आउ एंट्री डोर छाड़ी आउ कौनसी डोर और विंडो रखिबे नाही आपण पैसा खर्च करी डोर विंडो रखिबे आमे ताको आकोस्टिकल करी ट्रीटमेंट करी 3 डबल पैसा खर्च करी हबो नाही तो प्रॉपर होम थिएटर जे चाहउछंती 1:2 होची रूम साइज मिनिमम 9 फीट क्लियरेंस सीलिंग हाइट गोटे डोर करेंगे डोरटा गोटे कॉर्नर रे करेंगे कांथर 2 फुट छाड़ी 3टा फंडा और किसी दरकार नहीं सब आम करूँ फ्लोरिंग बेयर मिनिमम फ्लोरिंग कर छाड़देवे सीलिंग खाली प्लास्टर कर छाड़देवे पीओपी कर आउ सब काम आम करूँ आउ जदि करने भितर आप कंसल्ट करेंगे आप घर कलापर आप आमठू करो जहाँ करूँ आम फ्रीली गोटे कंसल्टेशन दौचु सबुठी सजेसन कर देसु आप घर प्लानटा ये आप इन फ्यूचर भलरे थिएटर कर माने कंप्लीटली घर प्लान दउछन आपण फ्री रे नहीं घर चल थिबो होम थिएटर जो रूम रे करिवे हम से रूम टे बागे दियासु जहाँ काहा को भी मैंडेटरी नहीं कि आपण आमोद टू थिएटर बनाते बट मिनिमम बेसिक्स गुडा कहि देले तांको खाली सुविधा हो आ एमती नहीं आम होम थिएटर खाली कंप्लीट होम थिएटर भी करूछु खाली स्क्रीन भी लगुछु जहाँ कहबे साउंड रे ऑडियो वीडियो रे जहाँ दरकार हम पाक आसीबे समस्त आपन को भी धारणा थिबो होम थिएटर माने आम खाली घरे सिनेमा हॉल बनौछु आम सिनेमा हॉल्स भी बनौछु ऑफिस रे आकोस्टिक करछु कॉन्फ्रेंस रूम्स भी बनौछु बड़ बड़ कॉर्पोरेट रे आकोस्टिकल ट्रीटमेंट भी करूछु कॉन्फ्रेंस रूम गुडा बोर्ड रूम्स तो से सबुर सजेशंस हमर कंसल्टेंसी फ्री अछि सो आपण भविष्य रे केमिति लेगेसी बिल्ड करियो चाहंती संग्राम संगे खाली गोटे केसरी लगे चेष्टा मूवी बन जियो ना रे लागी अछि केसरी फुल नाम संग्राम केसरी रौद्रे केसरी रो फील के मिलिनी बट मो भविष्य लेगेसी कहले जदि एमती अपन डिबिनेस्ट कहले आमे ओडिसा बाहर को करूछु बट ओडिसा रे एमिति गोटे सो किछि सम एक्सटेंट क्रिएट हेलानी एनीथिंग कम्स टू एनीबॉडीज माइंड इन साउंड विजुअल ऑडियो फिल्म हॉल सिनेमा होम थिएटर एकोस्टिक घर ऑफिस तांको नारे गोटे शब्द आसो डिबिनेस्ट है ना वो कर लेंगे दैट विल बी माय हैप्पीएस्ट मोमेंट एबे हमें अचीव कलणु आई एम वेरी हैप्पी हमें 3 वर्ष जहाँ अचीव करूँ द जर्नी इज ऑन वी आर ऑन जमी आप डाकिले आप स्टूडियो को मत वार्ता समस्त पाखे पहुँचू एबे भी मुझे कहूँ फ्री कंसल्टेंसी दौचु आम एटलिस्ट जाणी जातु आप घरे कौन करवा उचित आपण खाली रॉयल लोक क्लास लोकों सहित डील करती से बोली आपण निहाती सही सेगमेंट को क्रैक करि पारलेनी तो आप निहाती आहरी आगू जीवे आगू आहरी अधिक पहुँचे आपण कहले ठीक बट रॉयल लोक नुहे नहीं देखो जदि जदि जन होम थिएटर घरे बनाउछन से निहाती सेति क्लास सेति साउंड रहा दरकार बुझी पारले नहीं नहीं सेटा ट्रू बट आमे सेठी कहि रखुछु मो जदि जन साउंड भलो सुनियार इच्छा अछि जरूर नुहे ताको सब होम थिएटर करे चाहिबो से गोटे टीवी रे जोड़े बुकसेल्फ स्पीकर 9000 लगे पारिबो किंतु 9000 एडे एडे नबनी आमे सजेस्ट करू क्वालिटी नियंतु हां क्वालिटी नियंतु भलो साउंड सुनंतु भलो जिनस यूज करंतु प्रोफेशनल सीरीज यूज करंतु मो पाखे जदि लक्ष टंका अच्छी मु जदि मो पारे बजेट नाही मु भाबिबा कथा नै मु सेकेंड हैंड हार्ले किनिबी बट लक्ष टंका मु खोजिबा कथा सेथिरे कोन पावरफुल बाइक किनि परिबी सब क्वालिटेटिव हवा कथा क्वांटिटेटिव तो आज्ञा हवा सहज बट आम क्वालिटेटिव बिलीव करूँ बहुत बहुत धन्यवाद सर आपण आम स्टूडियो को आसी व्यूअर्स मान को बहुत कथा विषय जनइले आउ डिविनेस्ट विषय जनइले आप इंटर डिजाइन भी जनइले आप लाइक भी जनइले बहुत बहुत धन्यवाद आपण को मो तरफ मोर समग्र व्यूअर तरफ आउ द बिजनेस मसाला समग्र परिवार तरफ आपण को बहुत बहुत धन्यवाद आपन को बहुत बहुत धन्यवाद आमको आज आप स्टूडियो को डाकी जहाँ प्रश्न पचारे जहाँ उत्तर बहुत भल लगे इंटरेक्शन आप सब हुए माध्यम थिला लोक मैंने भी जानतु ऑडियो विजुअल रे बहुत किसी संभव अच्छी फाइनाली मुझे कहबी जो मैंने एंटरप्रेन्योर भावुंट करने तेजेश्वर राव को ना मत भी कांटेक्ट करूँ डेफिनेटली वी ऑल टुगेदर विल हेल्प यू टू गेट अनदर काइंड ऑफ डिविनेक्स इन एवरी कॉर्नर ऑफ ओडिशा आपण मध्य बहुत बहुत धन्यवाद यही जाए वीडियो देखि सारी आउ जदि किसी जानवर अच्छी कमेंट माध्यम जानतु आम निहाती आपण को से विषय भी आम अवगत करेबू आउ
ଆପଣଙ୍କ ସବସ୍କ୍ରିପସନ୍ ନିହାତି ଆମକୁ ଜରୁରୀ ଆପଣଙ୍କ ଗୋଟିଏ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଆମକୁ ବହୁତ ମୋଟିଭେସନ୍ ଆଣେ ଆଉ ଆମେ ବି ଚେଷ୍ଟା କରିବୁ ଆଉ କିଛି ଏଇଭଳି ଏଣ୍ଟରପ୍ରେନରଙ୍କୁ ଆପଣ ସାମ୍ନାକୁ ଆଣିବୁ ଆଉ ତାଙ୍କ ବିଷୟରେ ଆମେ ଜଣାଇବୁ କିଛି ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ଏମିତି କିଛି ଏଣ୍ଟରପ୍ରେନରଙ୍କ ନାଁ ଅଛି ଆମକୁ କମେଣ୍ଟ ମାଧ୍ୟମରେ ଜଣାନ୍ତୁ ଆମେ ସେମାନଙ୍କୁ ଡାକିବାକୁ ନିହାତି ଚେଷ୍ଟା କରିବୁ ଆଉ ତାଙ୍କ ବିଷୟରେ ବହୁତ କିଛି ଡିସ୍କସ୍ କରିବୁ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଆପଣଙ୍କ ପାଖକୁ ପହଞ୍ଚିବୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।